'Cause I just wanna go to the deep end. I just wanna go. हे गाइस, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में हमारे पास है Realme का C21y। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप इस फोन के अंदर रिंगटोन चेंज कर सकते हैं, कैसे रिंगटोन पे गाना वगैरह सेट करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं। आपको ये जानना है तो वीडियो को देखते रहिए। चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। चलते हैं फोन की सेटिंग के अंदर। फोन की सेटिंग आपको ओपन करनी पड़ेगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से इंटरफेस शो हो जाएगा। आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे साउंड, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको मीडिया वॉल्यूम, आपका कॉल वॉल्यूम, ये सब आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आने के बाद आप इनको कम ज्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपको देखने को मिलेगा वाइब्रेट फॉर कॉल्स। इस पर क्लिक करके आप अपनी वाइब्रेट को अपने हिसाब से बहुत आसानी से मैनेज कर पाते हैं। तो यहाँ आके अगर वाइब्रेट को बंद और चालू करना चाहते हैं तो यहाँ आके कर सकते हैं बहुत सिंपल तरीके से। डू नॉट डिस्टर्ब चालू करना चाहते हैं तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा इस फोन के अंदर डू नॉट डिस्टर्ब। आप यहाँ से आके इसको एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको बताते हैं इस फोन में अगर रिंगटोन बन के लिए आपको कोई रिंगटोन वगैरह सेट करनी है तो कैसे करेंगे। तो आपको देखने को मिलेगा फोन सिम बन रिंगटोन, इस पर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे आपके जो फोन के रिंगटोन्स वगैरह हैं वो नजर आती है। यहाँ से आप इनको चेंज कर सकते हैं। अगर फाइल मैनेजर सेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे नीचे देखने को मिलेगा ऐड रिंगटोन, इस पर क्लिक कीजिए। अब आपको देखने को मिलेंगे 3 लाइंस, इस पर क्लिक करके आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे फाइल मैनेजर, इस पे आ जाइए। तो यहाँ पे आपने जाना है उस फोल्डर के अंदर जिसमें आपने रिंगटोन वगैरह डाउनलोड करके रखी है। तो उस फोल्डर में जाइए और यहाँ पे देखने को मिलेगी वो आपको रिंगटोन, यहाँ पे जो भी आपने रिंगटोन डाउनलोड किए उस रिंगटोन को सेलेक्ट करके बहुत आसानी से फोन के अंदर अपने रिंगटोन में गाना अपने रिंगटोन बन के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से सिम 2 की रिंगटोन को आप चेंज कर पाते हैं। ये आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। आपको देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड, इसको भी आप चेंज कर सकते हैं। ये इसको भी आप फाइल में सेट करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर फ्रेंड्स आप इस फोन में रिंगटोन को डाउनलोड करना चाहते हैं, लेटेस्ट रिंगटोन डाउनलोड करना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको बताता हूँ वो आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आप अपना प्ले स्टोर है, इसको ओपन कीजिए। यहाँ पे आपको सर्च करना Zedge एप्लीकेशन। तो आपको ये Zedge एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। इसकी मदद से फ्रेंड्स आप नए नए वॉलपेपर और नई नई रिंगटोन वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन साउंड वगैरह इस एप्लीकेशन में आपको देखने को मिल जाती है। डाउनलोड करके आपको बताते हैं किस तरीके से ये काम करता है और कैसे एप्लीकेशन से रिंगटोन वगैरह को सेट कर पाएंगे। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको ये ओपन करना है। इसके बाद आपको कुछ परमिशन वगैरह मांगी जाती है तो आप इसको परमिशन दे दीजिए। अब आपको यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है और एग्री टू ऑल पे क्लिक करके आपको इस तरीके से इंटरफेस शो हो जाएगा। आपको रिंगटोन डाउनलोड करना है, रिंगटोन पर क्लिक कर लीजिए। रिंगटोन पर क्लिक करते ही आपको यहाँ पे नई नई लेटेस्ट रिंगटोन देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लेटेस्ट आपको रिंगटोन यहाँ पे देखने को मिलेगी। जो भी रिंगटोन आपको डाउनलोड करनी है, रिंगटोन सिम 1 या 2 के लिए सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे अब जैसे कि आपको ये वाली रिंगटोन सेट करना है तो इस पर क्लिक कीजिए इस तरीके से। अब आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे डाउनलोड का आइकन, इस पर क्लिक करके आपको देखने को मिलेगा सेव टू मीडिया फोल्डर, इस पर क्लिक करके आपको अलाउ करना है यहाँ पे। फिर आपको ये डाउनलोड होकर आपके फाइल मैनेजर में चली जाती है। अब आपको सेट करना है रिंगटोन बन के लिए तो सिंपल आपको देखने को मिलेगा सेट रिंगटोन, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ से आपको ये परमिशन देनी है तो आपको ये सिम बन के लिए अब यहाँ पे आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे सेलेक्ट करके आप सिम बन के लिए आपकी ये सेट हो जाती है। इस तरीके से फ्रेंड्स आप यहाँ पे डायरेक्ट भी अपनी रिंगटोन को सेट कर सकते हैं और डाउनलोड करके लगा पाते हैं। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स आपको बताते हैं अगर नोटिफिकेशन साउंड वगैरह आपको डाउनलोड करनी है तो इसी एप्लीकेशन में आपको देखने को मिलती है नोटिफिकेशन साउंड वगैरह। तो यहाँ पर क्लिक करिए 3 लाइन्स पे, ये आपको नोटिफिकेशन साउंड और आप वॉलपेपर वगैरह बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं। तो इस एप्लीकेशन की मदद से भी आप इस फोन के अंदर रिंगटोन वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं बहुत आसानी से और सेट भी कर पाते हैं। आई होप दोस्तों आपको वीडियो काफी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।